हेलो फ्रेंड्स, प्रतीक्षा's किचन में आपका स्वागत है। आज मैं यहाँ पे खेत में आई हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने अच्छे पौधे लगे हुए हैं, हरे हरे। आज मेरे अंकल यहाँ चिकन बनाने वाले हैं। उसके लिए उन्होंने ये चूल्हा जला लिया है। यहाँ कढ़ाई गरम हो चुकी है। इसमें अब ये तेल डाल रहे हैं। यहाँ पे उन्होंने प्याज डाले। अब हम प्याज को पकने देंगे। चूल्हे की सब्जी बहुत टेस्टी लगती है। अब ये उनको मिक्स कर रहे हैं। इसमें उन्होंने लहसुन जीरा की पेस्ट डाली है। यहाँ पे उन्होंने पिसा हुआ नारियल भी डाला है। अब ये इसको मिक्स कर रहे हैं। ये इस मसाले को अच्छी तरह से पका लेंगे। इसे वो अच्छी तरीके से मिक्स कर रहे हैं। मसाला अच्छे से हमारा पक रहा है। इसकी खुशबू बड़ी अच्छी आ रही है। करना उसमें ये गरम मसाला डाल रहे हैं। इसमें अब ये चिकन डाल रहे हैं। इसे ये मिक्स कर रहे हैं चिकन को। इसे इन्होंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। इसे अब ये ढककर थोड़ी देर पका लेंगे इसे। इन्होंने प्लेट निकाल ली है। अब ये इन्हें मिक्स कर रहे हैं। इसमें अब ये लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और नमक डाल रहे हैं। और इसे अब ये मिक्स कर रहे हैं। ये दिखने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है। आप इसका कलर देख सकते हैं कितना अच्छा आ चुका है इसे। इसमें अब ये थोड़ा पानी डाल रहे हैं। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
आप देख सकते हैं इससे कितना अच्छा कलर आ चुका है। और चूल्हे पे पकी हुई सब्जी तो लाजवाब होती है वैसे भी। अब इसे हम पका लेंगे अच्छी तरीके से। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बहुत बड़ा कुआं है और यहाँ पे कितना हरियाली है। यहाँ पे हरे धनिया के पौधे हैं। उधर आप देख सकते हैं गेहूं के झाड़ भी लगे हुए हैं। इसमें आप इसे प्लेट निकाल के देख रहे हैं। ये अच्छे से पक चुका है हमारा चिकन। उसमें अब ये हरा धनिया डाल रहे हैं। इसे इन्हें अच्छी तरीके से धो लिया था। इसमें हरा धनिया डाल चुके हैं। अब इसे मिक्स कर रहे हैं। ये पक चुकी है हमारा चिकन। तैयार है ये चिकन। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी दिख रही है। खाने में भी बड़ी टेस्टी है। हमारा चिकन बन चुका है। इसे मैंने परोस लिया है एक प्लेट में। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब